कोई लड़का लड़की सहमति से पार्क में बैठे हैं, आप नहीं छेड़ेंगे। राह चल रहे कोई बालक बालिका है, हो सकता भाई बहन भी हों, पुलिस नहीं छेड़ेगी। और जहां पर भी इस प्रकार की कोई कार्रवाई पुलिस के स्तर पर हुई, वहां पर शासन ने उन पुलिस कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई भी की। लेकिन मुझे एक बात बताइए, रात्रि के 12 बजे किसी एक एकांत स्थान पर कोई बैठे हुए हैं, क्यों बैठे हुए हैं रात्रि के 12 बजे किसी स्थान पर? उनके साथ उन पर कोई हमला भी कर सकता है। वहां पर पुलिस ने उनको जरूर अवेयर किया कि भाई आप इस तरीके से नहीं बैठेंगे, आप जाइए, रात्रि में सड़क पे इस तरीके से नहीं टहलेंगे, उसका एक समय होगा। सुरक्षा के प्रति अवेयर करना